बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ बहुत ही ख़ास रेसिपी शेयर करने आई हूँ। तो आज मैं बना रही हूँ कहवा। खांसी के लिए बहुत ही मज़ेदार और बहुत आसानी से तैयार हो जाता है और इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। तो इसके लिए मैंने 1 इंच का पीस लिया है अदरक का। यहाँ पे मैंने 1 टीस्पून चाय की पत्ती ली है, 4 इलायची, ये मैंने मलट्ठी का पीस लिया है। मलट्ठी के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं खांसी के लिए, तो ख़ास तौर पे मलट्ठी जो है वो यूज़ होती है। बड़ी इलायची और ये मैंने अजवाइन 1/2 टीस्पून ली है और दालचीनी का 1 पीस लिया है। इसके भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। गले में खराश हो, दर्द हो तो दालचीनी का कहवा, अदरक का कहवा बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो चलें बनाते हैं। तो ये मैंने पैन रखा है। अब इसमें मैं 2 कप के करीब जो है वो पानी ऐड करूंगी, क्योंकि मैं 2 कप कहवा बना रही हूँ। पानी हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें मैं अदरक के पीस ऐड कर दूंगी, छोटी इलायची ऐड करेंगे, बड़ी इलायची, दालचीनी का पीस, अजवाइन। इसको 5 मिनट तक हम अच्छी तरह पकाएंगे तेज आंच पे। 5 मिनट पकाने के बाद अब इसमें मैं मलट्ठी का पीस ऐड कर दूंगी। इसको हम 3 से 4 मिनट तक मज़ीद पकाएंगे। अब इसमें मैं चाय की पत्ती ऐड करूंगी। आप इसमें चॉकलेट की पत्ती भी ऐड कर सकते हैं। बच्चों के लिए अगर आपने बनाना है तो ये 10 साल की उम्र से लेकर बड़ों के लिए, बच्चों के लिए, सब के लिए बहुत ही मुफीद है, क्योंकि हमने इसमें कोई भी ऐसी चीज़ यूज़ नहीं की कि बच्चे ना पी सकें। तो बच्चे इसको आसानी से पी सकते हैं। तो ये 5 से 6 मिनट तक हमने इसको मज़ीद पकाया है। तकरीबन 10 मिनट हो गए हैं इसको पकते हुए। अब हम चूल्हा बंद कर देंगे और इसको कप में निकालते हैं और बाकी के इंग्रेडिएंट्स हम इसमें डालते हैं। तो ये देखें, इसका बहुत ही प्यारा खूबसूरत सा कलर आया है और ये गले की खराश और दर्द के लिए बहुत ही मुफीद है। अब यहाँ पे मैं इसमें शामिल करूंगी 1 टीस्पून शहद। अब इसमें मैं शामिल करूंगी 1/2 टीस्पून काली मिर्च पाउडर। ये गले के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। थोड़ा सा शहद और ऐड करेंगे। तो ये कहवा बनाकर पिए, आपको दवाई लाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी इंशाल्लाह। तो ये कहवा जो है वो खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। अगर आपको बहुत ज़्यादा पुरानी खांसी है, खांस के आपकी जो पसलियों में दर्द हो रहा है, तो ये आपको रात को पीकर सो भी सकते हैं। इसका कोई भी नुकसान नहीं है, फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।